क्योंकि मेरे नबी का फरमान है, जब दो मुसलमान आपस में लड़ पड़े और बात ना करें तो अल्लाह उनके सारे अमल मरदूद कर देता। कहता जब तक ये सुलह नहीं करेंगे इनका कोई अमल कबूल नहीं। तो अपने दिल पे पत्थर रखो, माफ करो, खुद जाके माफी मांगो, चाहे जितना इसमें तुम्हें जोर लगाना पड़े मांगो। अल्लाह की कसम, मेरे नबी का फरमान है, माफ करने से इज्जत घटे तो मुझसे ले।